रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप जो है इसमें कंपोजिशन रहती है डेक्स्ट्रोमिटॉर्फिन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनरामाइन, मिलेट जो इसमें कंपोजिशन रहती है। इसको कफ़ को रिलीव करने में यूज़ किया जाता है ड्राई कफ़ में, जो कि थ्रोट और ब्रोंकल इरिटेशन की वजह से कफ़ होती है, स्नीजिंग अगर आपको हो रही है, रनिंग नोज़ है आपका जो कि कोल्ड की वजह से काज होता है, ड्राई कफ़ की वजह से, एलर्जिक कफ़ की वजह से, पोस्ट ऑपरेशन के बाद जो कफ़ होता है उसमें भी लिया जा सकता है, स्मोकर्स कफ़ में भी इसको लिया जाता है, नाइट टाइम में जो ज़्यादातर कफ़ होती है उसमें भी ये बेनिफिशियल रहता है। डोज की अगर बात करें, जो अडल्ट हैं 5 ml 4 टाइम्स अ डे ले सकते हैं, जो चिल्ड्रन 6 ईयर से अबव हैं वो 2.5 ml जो है दिन में 4 बार ले सकते हैं, और इसके अलावा जो चिल्ड्रन 2 से 6 ईयर के बीच में रहते हैं 1.25 ml दिन में 4 बार वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। साइड इफेक्ट में कॉन्स्टिपेशन, रेस्टलेसनेस, ड्रोजीनेस, ब्लड विजन, ड्राई माउथ हो जाता है, थ्रोट और नोज़ भी जो है वो ड्राई हो जाता है इसकी वजह से।